ಸೋಷಿಯಲ್ ಡೆಮಾಕ್ರಟಿಕ್ ಟ್ರೇಡ್ ಯೂನಿಯನ್ ಮೈಸೂರು ಜಿಲ್ಲಾ ಸಮಿತಿಯ ವತಿಯಿಂದ ನಮ್ಮ ಅಲ್ತಾಪಮ್ಮರವರು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ನಾನು ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯದ ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿ. ಇವತ್ತು ಪಾಲಿಕೆ ಅಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ಎರಡು ಮೂರು ಪ್ರಶ್ನೆವೆ. ಏನಪ್ಪ ಅಂದರೆ ನೀವು ನೀತಿ ನಿಯಮ ಪಾಲಿಸಿದಾದಲ್ಲಿ ಇಡೀ ಮೈಸೂರಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ ನೀತಿ ನಿಯಮ ಪಾಲಿಸಬೇಕು. ಒಂದು ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬೆಣ್ಣೆ ಒಂದು ಕಣ್ಣಿಗೆ ಸುಣ್ಣ ಈ ಥರ ಇಬ್ಬಗೆ ನೀತಿ ನೀವು ಪಾಲಿಸ್ತಾ ಇರೋದು ನೋಡಿದ್ರೆ ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ನಿಮ್ಮ ಹಿಂದೆ ಪ್ರಭಾವಿ ವ್ಯಕ್ತಿಗಳ ಕೈವಾಡ ಇದೆ ಅಂತ ಶಂಕೆ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಯಾವಾಗಲೂ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ರಸ್ತೆ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಬೀದಿ ಬದಿ ವ್ಯಾಪಾರಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರನೇ ಮೂರಡಿ ಜಾಗ ಬಿಡಬೇಕು ಅಂತ ನೀತಿ ನಿಯಮ ಇದೆ. ಅದನ್ನು ನೀವು ಮೊದಲು ಅದನ್ನು ಪಾಲಿಸಿಲ್ಲ. ಅದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬೀದಿ ಬದಿ ವ್ಯಾಪಾರಿಗಳು, ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಬಂಡವಾಳ ಇರಲ್ಲ, ಅವ್ರು ತೀರಾ ಬಡವರು, ಆದ್ದರಿಂದ ಅವರು ಬೀದಿ ಬದಿ ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ವ್ಯಾಪಾರ ಮಾಡೋದು ನೀವು ಈ ರೀತಿ ದೌರ್ಜನ್ಯ ಎದುರಿಸ್ತಾ ಇರೋದು ತುಂಬ ಖಂಡನೀಯ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ನಾವು ಈ ಮಾಧ್ಯಮದ ಮೂಲಕ ನಿಮಗೆ ತಿಳಿಸೋದು ಏನಂದರೆ, ನೀವು ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ಮಹಾನಗರ ಪಾಲಿಕೆ ವ್ಯಾಪ್ತಿನಲ್ಲಿ ತಾಲೂಕು ವೆಂಡರ್ ಕಮಿಟಿನ ರಚಿಸಬೇಕು. ಆ ಕಮಿಟಿ ರಚಿಸಾದ್ಮೇಲೆ ಬೀದಿ ಬದಿ ವ್ಯಾಪಾರಿನಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನ ಇದ್ದಾರೆ ಇಡೀ ಮೈಸೂರು ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಅದರಲ್ಲಿ ನೋಂದಣಿ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅವ್ರಿಗೆ ಸಿಗಬೇಕಾದ ಸೌಲಭ್ಯವನ್ನು ಮೊದಲು ಕೊಡಬೇಕು. ಅದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ನೀವು ಕೆಲವು ಸಮುದಾಯದವ್ರಿಗೆ, ಕೆಲವು ವೃತ್ತಿ ಮಾಡೋರಿಗೆ ನೀವು ಗುರಿ ಕೊಡಿಸ್ತಾ ಇರೋದು ನೋಡಿದ್ರೆ ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ನಮಗೆ ಖಂಡಿಸ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ. ಇದನ್ನು ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಈಗಾಗಲೇ ನಾವು ಪಾಲಿಕೆ ಅಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ನೋವನ್ನು ಹೇಳಿರ್ತೀವಿ. ಅವರು ಸಮಾಲೋಚನೆ ಮಾಡಿ ಒಂದು ತೀರ್ಮಾನಕ್ಕೆ ಬರ್ತೀವಿ ಅಂತ ಹೇಳಿರ್ತಾರೆ. ಒಂದು ವೇಳೆ ಎರಡು ಮೂರು ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಈ ಸಮಸ್ಯೆನ ಬಗೆಹರಿಸಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ ನಾವು ಝೋನ್ ಸೆವೆನ್ ಮಹಾನಗರ ಪಾಲಿಕೆ ವಲಯ ಕಚೇರಿನ ಮುಖ್ಯ ಆಗೋಬೇಕು ಅಂತ ತೀರ್ಮಾನ ತಗೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಪಾಲಿಕೆ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ನಮ್ಮ ಸಮಸ್ಯೆನ ಬಗೆಹರಿಸಿ ನ್ಯಾಯ ಒದಗಿಸ್ಕೊಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತೇನೆ. ಸರ್, ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಅವರು ವ್ಯಾಪಾರ ಯಾರು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು ನಿಂತಿದ್ದಾರೆ ಅವ್ರ ಪರವಾಗಿ ಏನು ಕೊನೆ ತನಕ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ತಗೋತೀರಾ ಸರ್? ಈ ಬೀದಿ ಬದಿ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಇವ್ರು ಒಬ್ಬರೇ ಅಲ್ಲ, ಇಡೀ ಮೈಸೂರಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲೇ ಸಮಸ್ಯೆ ಆದ್ರೂ ಸಹ ನಾವು ಸದಾ ಅವ್ರ ಜೊತೆ 24 ಗಂಟೆ ಟೈಮ್ ಸಹ ನಿಂತ್ಕೊಂಡಿರ್ತೀವಿ. ಇವ್ರಿಗೆ ನ್ಯಾಯ ಸಿಗುವವರೆಗೂ ನಮ್ಮ ಹೋರಾಟ ನಿಲ್ಲೋದಿಲ್ಲ. ಆಮೇಲೆ ನಾವು ಮಾನ್ಯ ಈ ನರಸಿಂಹರಾಜ ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಶಾಸಕರಿಗೆ ಒಂದು ಮನವಿ, ನಿಮ್ಮ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಈ ರೀತಿ ಬಡ ಜನರ ಮೇಲೆ ದೌರ್ಜನ್ಯ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ತಾವು ಇದುವರೆಗೂ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ರೂ ಸಹ ಕಣ್ಮುಚ್ಚಿ ಬೆಕ್ಕು ಕಾಲು ಕುಡಿಯೋ ರೀತಿ ತಾವು ಏನು ನಡೀತಾ ಇದ್ದೀರಾ, ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ಇದು ಖಂಡನೀಯ. ಆದಷ್ಟು ಬೇಗ ತಾವು ಮಧ್ಯ ಪ್ರವೇಶಿಸಿ ಇವರ ಸಮಸ್ಯೆಯನ್ನು ಬಗೆಹರಿಸ್ಕೊಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ನಾನು ಈ ಮೂಲಕ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತೀನಿ. जी रफत भाई, ये दाऊद खान रोड में जहाँ पे हम खड़े हैं, यहाँ के खासकर ये दरवाजे और दरीचों के व्यापारियों को लेकर यहाँ पे बाकायदा एक कार्रवाई की गई थी और यहाँ का पूरा सामान खाली करा दिया गया था. उसके बाद आप मुसलसल इसके ऊपर फॉलो अप किए हैं, और अब तक क्या हुआ है और आपका क्या कहना चाह रहे हैं आप? देखिए, बहुत अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि हमारे आज कोरोना के बाद मुल्क के हालात बहुत ख़राब हैं और कमाई का ज़रिया सबका बंद हो चुका है, बहुत मुश्किल से कमाई हो रही है. इन हालातों में चंद गरीब व्यापारी यहाँ पर 10-15 साल से व्यापार करते आ रहे थे, लेकिन अचानक किसी के दबाव में आकर इन्हें यहाँ से खाली करा गया है. आप देख सकते हैं कि बगल में ही फुटपाथ में सारा फुटपाथ आ चुका है, वहाँ भी पुराने चौखट और लकड़ियाँ भी बेचे जाते हैं, और सामने के इसके अपोजिट भी जो है पूरा फुटपाथ ऑक्यूपाई कर बेच यहाँ पर कारोबार किया जा रहा है. लेकिन खसूसी तौर पर इन 4-5 लोगों पर जो है एक टारगेट बनाकर इन्हें यहाँ से उठाया जा रहा है. इसमें ये जो यहाँ के जिम्मेदार हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स, कारपोरेटर्स, MLAs, जिनको चाहिए था कि एक महीने से बिलबिलाते हुए लोगों के पास दर बदर घूम रहे हैं, इनके कोई कमाई का जरिया नहीं है. इनके पीछे इनके घरों में 100-150 लोगों का घर यहाँ पर चलता था यहाँ की आमदनी से. अब अगर ये कमाएंगे नहीं तो इनके घर वाले खाएंगे क्या, और इनके घरों में बहुत से लोग जहर इलाज भी हैं. तो यहाँ के कारपोरेटर्स और MLA इनकी परेशानी को हल करने के बजाय, और फुटपाथ के व्यापारियों का बहुत सा हक भी है, कॉरपोरेशन से इन्हें जो है ट्रेड इसका एक आइडेंटिटी कार्ड बनाया जाता है, इनके ट्रेड को आइडेंटिफाई किया जाता है, और फुटपाथ के व्यापारियों को लोन दिया जाता है, और अगर गवर्नमेंट से कहीं दुकान वगैरह बनाएंगे तो इनको वहाँ पर दुकान का सैंक्शन भी किया जाता है. लेकिन बहुत अफसोस है, जो कॉरपोरेटर्स यहाँ इनके वोट लेकर जीतते हैं, आज जब ये खाने के लिए तरस रहे हैं, तो एक रोजी रोटी कमाने के लिए, कमाई के लिए, जरिए के लिए तड़प रहे हैं, आज ये कॉरपोरेटर्स कहाँ हैं?
इनको चाहिए, कारपोरेटर्स को, एमएलए को चाहिए था कि आकर इनके साथ खड़े, इनकी परेशानी का हाल पूछे और ले जाकर कारपोरेटर से जो भी बुनियादी सहूलत इनको मिलने चाहिए थे वो सहूलत दिलाना चाहिए था। लेकिन अफसोस यह है कि उन्हीं कारपोरेटरों की वजह से, उन्हीं के दबाव से जो है इन्हें उठाया जा रहा है। मैं आपसे सवाल करता हूँ आपके माध्यम से, कारपोरेटर्स हो, पुलिस डिपार्टमेंट हो, कमिश्नर ऑफ डीसी, डिप्टी कमिश्नर, कारपोरेशन कमिश्नर, कोई भी हो, यहाँ आकर आप जायजा ले, यहाँ देखे और सामने भी देखे, सामने फुटपाथ पर जो है कारोबार किया जा रहा है, वहाँ ड्रम फुटपाथ पर रखा हो रहा है, सारे मीना बाजार में हर जगह पूरे मैसूर में जो है फुटपाथ पर जो है काम जो व्यापारी कर रहे हैं और गवर्नमेंट इन्हें रिकग्नाइज भी किया है, खसूसी तौर पर इन्हें आई डी कार्ड भी बना कर दे रहे हैं। तो मैं आज इन सबको कड़ी मजम्मत करता हूँ जो कारपोरेटर्स इन्हें दबाव डाल रहे हैं इन पर उठाने के लिए, और हम इन्हें ये वादा करते हैं कि सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी SDPI और SDTO सोशल डेमोक्रेटिक ट्रेड यूनियन के जिम्मेदार भी यहाँ पर है, हम इनके साथ खड़े हैं और मैसूर की आवाम से भी हम गुजारिश करते हैं कि ये मजलूम लाचार बेबस लोगों के साथ आप खड़े रहे, और जो भी फुटपाथ के व्यापारी हो और अलग अलग तरीके से जो इन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स जो नुमाइंदों से जुल्म का शिकार हो वो आकर हमारी ऑफिस में मिले, हम इंशाल्लाह इनके मसले मसाइल को हल करने की भरपूर कोशिश करेंगे। अभी तक आपका क्या क्या फॉलोअप हुआ है सर? देखिए अब तक जैसे हमें मालूम हुआ, आपकी न्यूज़ से ही हमें मालूम हुआ कि इन्हें परेशानी है, अगर आपकी न्यूज़ आकर यहाँ कवर नहीं करती तो हमें मालूम ही नहीं होता, और ये बेचारे लोग जो है ना जाने इनका क्या अंजाम होता, क्या हश्र होता। जैसे ही हमें पता चला आपकी न्यूज़ के ज़रिए से, हमने इमीडिएट आकर इन्हें रब्ता किया, जायज़ा लिया, यहाँ पर आकर जायज़ा लिया, यहाँ पर देखा गया कि ये रोड में अगर ये यहाँ का कारोबार करेंगे किसी को भी तकलीफ़ नहीं होगी, ना सामने के होटल के व्यापारियों को, ना स्कूल के बच्चों को, ना चलने फिरने के लोगों को किसी को तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि ये बहुत ही किनारे में है, रोड के कोने में है। तो इस लिहाज से हमने जायज़ा लेकर इनकी परेशानियों को जानकर, इनके जो पीछे इनके जो ख़ानदान इनका चलता है, जो कमाई इनकी चलती है जिससे इनका ख़ानदान चलता है, वो सब जायज़ा लेकर जो है कॉर्पोरेशन कमिश्नर को, डिप्टी कमिश्नर को, लेबर मिनिस्टर को, लेबर कमिश्नर को, लेबर ऑफिसर को, सब जगह हमने मेमोरेंडम दिए। इस लिहाज से एडिशनल कमिश्नर साहब हमारे साथ रबते में हैं, इंशाल्लाह ये जद्दोजहद चल रही है। अब इन्हें इनका जब तक इन्हें इंसाफ नहीं मिलता और इनका कारोबार नहीं शुरू होता हम इनके साथ रहेंगे। सर आप हमेशा हम इनको साथ लेकर चलते हैं, आमतौर पर ये बात कही जाती है कि रोड के बाद जो फुटपाथ होता है वो पेडेस्ट्रियन यानी पैदल चलने के लिए होता है, क्या ये फुटपाथ उस काबिल है कि यहाँ पे लोग चल रहे हैं या गिलाजत चल रही है? आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जैसे ही इन्होंने इनका कारोबार यहाँ से उठाया गया, यहाँ गिलाजत चल रही है, लोग पेशाब कर रहे हैं, कचरा कूड़ा डाल रहे हैं, और यहाँ पर लड़कियों की स्कूल भी है, स्कूल के सामने अगर कोई खड़कर पेशाब करे तो कितना गंदा लगेगा, कितना अजीब लगेगा। तो ये बहुत ही शर्म और अफसोस की बात है, इतना सब कुछ ये जब तक किए यहाँ पर व्यापार करते थे, यहाँ पार्टी सफाई भी रहती थी और लोगों को किसी की तरीके की तकलीफ भी नहीं होती जी। तो हम यही उम्मीद करेंगे कि इनको इंसाफ मिलने तक आप इनके साथ रहेंगे? ज़रूर ज़रूर इंशाल्लाह। और मैं आपके माध्यम के जानिब से मैसूर की आवाम को भी अपील करता हूँ, जो जो ऐसे जुल्म के शिकार हैं वो SDPI की ऑफिस पर आकर SDPI से रब्ता करें। शुक्रिया सर। SDTO के जिम्मेदार हैं, आप क्या बोलते हैं? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये चंद दिन से जो है फारूक रसूल का मामला रद्द है, ये नामकोम का मामला रद्द है, ये 10 से 12 साल पहले इन्होंने रखे, ये रखने का मकसद क्या अर्थ बोले तो, ये स्कूल जो है लेडीज़ की स्कूल है, यहाँ अक्सर अजमान जो है यहाँ रोड को टॉयलेट नहीं, तो यहाँ को जगह खुली और तो बोल को टॉयलेट करना बढ़िया देते हैं, तो ये छोकरा यहाँ करें मशवरा अगर कोई जाए से जगह करना, अक्सर जो है भाई को बच्चे ऊपर घर को देखते रहते हैं, कंपाउंड भी छोटा, इसकी वजह से इन्होंने क्या करे एक दो दो चौखड़ा रख ले को बिजनेस करना शुरू करे 10 से 12 साल पहले, कर ले अलग होते इसे किसी भी गिलास करने के ऐसे देते नहीं थे। ये क्या हुआ फरुखा स्कूल के मामले के पास आज से अब चंद दिन पहले जो है इनको चौखड़ा ऐसे उठा डाले, कहने का मकसद इसके बहुत पीछे जो है बड़ा राज है, एक हमारे मैसूर के एक कारपोरेटर जो है अपनी प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ाने के वास्ते जो है इन्हों ये करनी उनको तो अक्सर लोग बोल रही और खुल को भी आ रही नहीं, मगर कारपोरेशन में ना बोल रही, मगर मैं क्या बोलना चाहता हूँ, तुम्हें किसी के पेट को और पीठ को लात मारो तो अल्लाह तुम्हें भी छोड़ता नहीं, ये तो इसका फैसला जो तुम्हें अल्लाह दिखाता, तुम्हें नहीं तो खुल को आ जाना इनके खिलाफ, या तो इनको दो दो चौकड़ा रख लेना दे जाना, नहीं करके बोले तो हमें सोशल डेमोक्रेटिक ट्रेड यूनियन
आने वाले दिनों में अब हमें मैसूर कॉर्पोरेशन के कमिश्नर को हमें एक मेमोरेंडम देखो ही उन्हें इसके बारे में मुझे इंग्लिश नहीं उनको बोल को हमारा लिखो देखो है। अब कॉर्पोरेशन में जोन 7 में भी जाकर बात कर को ही उन्होंने भी ट्रॉल मॉडल की बात कर रही क्या बोल रही नमदू इला सामने सब कॉर्पोरेटर हेल्पिट्रे ऐन नमेंगे तौंद इलाको बोल को उन्होंने बोल रही अब बीच में फसगिस ये व्यापार अब लोग क्या कर रही पंप 12-15 दिन और ठाक हो तब से इधर उधर कम धंधा लग रखते नहीं बिजनेस भी नहीं धंधा भी नहीं माल रखने भी जगह नहीं तो तब भी सारा लग होता है। अब एक 4-5 दिन के अंदर वाले इनका मामला हल नहीं हुआ तो हमें जो है आने वाले दिनों के अंदर वाले जो हमारे कॉर्पोरेशन के ऑफिस है जोन 7 की इसमें जो जाको हमें लाकदाल को जो है खाना देती और ये जो इनका बाउंड्री है ये वार्ड 26 को भी जमती है वार्ड 27 को भी जमती है। वार्ड 26 की कॉर्पोरेटर जो है एक्स मेयर वार्ड 27 की जो कॉर्पोरेटर हैं उन्होंने उस्ताद रफीक साहब अगर उनका कैबिस में नहीं है रोल नहीं है उनको बोले तो उन आपको खाली बोल डाला तो कॉर्पोरेशन के ऑफिसर आपको बोल डाला तो छोड़ो भी रख लेंगे उनको बोले तो रख लेती उन आर्मी नहीं उन्होंने करना भी चाह रही नहीं बोलना भी चाह रही नहीं अपनी वार्ड का हिस्सा। वही आपके चैनल के माध्यम से किचक बोलना चाहता हूँ ये ऐसे जहाँ भी जुल्म होती हैं ऐसे जुल्म के खिलाफ सोशल डेमोक्रेटिक ट्रेड यूनियन आगे खड़को रहती है और इनका काम नहीं हुए तक हम इनके साथ में खड़को रहते हैं। यही बात कहते हैं क्या बोलो मेरा नाम इरफान है जी मैं यहाँ हमारे बोनी का भी हमारे बोनी का दुकान है यहाँ उनका दुकान मैं चला उनका इंतकाल हो गए एक महीना वो लाखों यहाँ कॉर्पोरेशन वाले उठा ले हमें रिक्वेस्ट भी करे रिक्वेस्ट करने में भी उन्होंने छोड़े नहीं पूरा उठा ले बाद में कौशल न्यूज़ में एसडीपी वाले हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है ना रफत खान साहब उन्होंने देख लगा मुझे मुलाकात करे क्या भैया साहब तुम्हारे क्या बारे में बोलो है मैं मेरी तकलीफ बोले में उन्होंने हमारा साथ दे रही कॉर्पोरेशन के ऑफिस में सब जाकर देखो ही फिर भी हमने रखने दे रही फोन की कॉर्पोरेटर का है अच्छे ही सर मंजे मामले वाला फोन कॉर्पोरेटर को मई का फोन दोनों बीच में आ रही उनको इतनी जगह बात क्या बोलना चाहता हूँ शायद तो तुम्हें जान से मरवा लो आदमी को एक जना मर जाता है उसकी रोजी रोटी मारा तुम्हें पूरा घर मर जाता खाली वो समझ को तुम्हें हमने परमिशन दिला लो रखने की और एक बात क्या कहते हो रफत खान साहब आपको हमने साथ जो दे रही अब मैं ये इनके सामने चल ले जा रहा हूँ उन्हें कई दफा बोलने था कर ले जा रहा हूँ लेकिन यहाँ भी दुश्मन आप जाओगी मंजे मारने की धमकी दे रही क्या है कि मालूम नहीं मुझे धमकियाँ मिल रही मारने की मैं ये काम में बीच में रहा तो हट जाओ बोल रही मैं कह तू साथ दे रहा हूँ हमारे भाया इनो इनो खाना क्या हमें खाना क्या कमा को लेकिन फिर भी मुझे धमकी दे रही मैं वो धमकियाँ को डरू नहीं इंशाल्लाह अल्लाह देखने वाला हो मैं इनको खुला इसमें बोला रहा हूँ कहीं तू कौन धमकी दे रहा आप सामने दे पीछे इनको बोल को भेजना नहीं मैं पीछे हटता भी नहीं इंशाल्लाह अल्लाह का साथ है हमारा उसके बाद एसडीपी वाले का साथ है रफत खान साहब का साथ है हमारा इसका भी डरना है इंशाल्लाह मतलब हमें परमिशन दिला रहा हूँ। आपका नाम बताओ मेरा नाम फयाज खान जो हम यहाँ व्यापार नहीं करते थे 10-12 साल से हमारा किसका भी प्रॉब्लम नहीं था अब जो अब तक में जो दशहरा जो आया उस टाइम को उठा कर तो बोले कभी उठा डाले उसके बाद उनका परमिशन देती रखो रफत है एक से दो वक्त उसके बावजूद रखे हुए रखो फिर भी हम क्या कर डाले पुलिस का टैक्चर या कॉर्पोरेशन वाले का टैक्चर ये सब टैक्चर होगा कभी क्या कि अभी अली जी ये पेशा पा ये वो करती कर दो हमें बाकी सफाई होते रखो हमें रख ले बोलते सुनो इन इसके बावजूद भी हमने नहीं रखने दिया तो इसका जुल्म की हमारा ये 5-6 आदमी के ऊपर इनको दे रही मैसूर में जितनी जगह चल रहा है काम फुटपाथ के ऊपर चल रही उनको सब क्या भी ऑब्जेक्शन है खाली एक बार में क्या ऑब्जेक्शन है तो उसी लिए कि मैं इससे रिस्पेक्ट करता हूँ मेहरबानी से या कॉर्पोरेशन में या पुलिस में मिलकर खुल की तरह से अल्लाह से रिश्वत करता हूँ कि अपना मेहरबानी से अपना यहाँ रखने की इजाज़त देंगे।